अरे भाई भाई भाई, कौन सी गाड़ी आज इस लोकड़ी से टकराकर जल जाएगी? आओ देखते। हैं भाई, मुझे तो लगता शायद यही गाड़ी आज लोकनी से टकराकर जलेगी। लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती मां लिख दो। और ये तो सच में जल गई।